सो बहुत सोहना लग रहा है। तो आप अपनी आउटफिट दिखा देंगे तो चलते हैं। बहुत सोहना शांति पीसफुल लग रहा बहुत, मतलब बंदा इत्थे आवे माइंड रिलैक्स हो जाए होता सच्ची यार बहुत सोहना। सो भाई नज़ारे देखो इत्थों दे किन्ने सोहने, सच अ ब्यूटीफुल व्यू मैन। ऊपर इदा पहाड़ ते इधरों अमेजिंग यार, लवली लवली व्यू इत्थे। हाँ जी गाइस, सो तुसी पिछे व्यू देखो कितना सोहना व्यू आ। ते सो ये व्यू जो है ना कुदरत दे रंग देखो तुसी किन्ने, मतलब बंदा इत्थे आके जो मर्जी बंदा आवे मतलब जिन्ना मर्जी गुस्सा होवे उन्होंने गुस्सा आया होवे शांत हो जाए, बिल्कुल पीस है इत्थे। ते सच्ची बहुत शांति, दिल करता बस सैर करी जाओ। सो शाम दे हो गए ने 8 बज गए ने शायद, हाँ जी 8:15 ते इन्ना वधिया पीस है ना, माइंड ब्लोइंग जबरदस्त लवली। बंदा इत्थे ही आ जाए रोज़ ही। ते देख सकते किन्ना वधिया पहाड़ा दे इत्थे बह के बंदा, दोस्तों व्यू चेक करो किन्ना सोहना आ रहा है। ते मतलब ज़बरदस्त बंदा इत्थे ही बह जाए ते रिलैक्स हो जाए। हर एंगल तो डिफरेंट व्यू, डिफरेंट वाइब्स, अमेजिंग। दोस्तों व्यू चेक करो इत्थों किन्ना सोहना व्यू आ रहा है यार, तुसी सारा चेक करो, अमेजिंग यार। उत्थों आया मैं, इत्थों आया मैं ते जबरदस्त। एवरी एंगल हैज इट्स ओन वाइब यार, जबरदस्त सोहना। इनू कहंदे ने कुदरत दे रंग। इन्नी सोहनी है नेचर, लव इट यार। सो तां करके नेचर नू खराब ना करो। सो नेचर नू खराब ना करो, जे नेचर नू खराब करोगे तो फिर इदा दे सीन, इदा दी रिलैक्सेशन, इदा दी ग्रीनरी टाइप्स व्यू कुछ नहीं मिलना तुहानू। सो जिन्ना हो सके नेचर नू बचाओ ते ताकि इदा दे सोहने सोहने व्यूज आन। होए सो बहुत ही सोहना। चलिए थल्ले चलो। सो देख के जाना पैंदा बिकॉज इत्थे लोगों ने ना अपने पैट्स दियां पौठियां जिन्हों कहते आप पौठियां वो खड़वाइया हुई इत्थे। सो तां करके सानू ध्यान नाल जाना पैंदा आ, नहीं तो फिर भी साडे जल्दबाजी च पैरों च लग जूगी तो फिर चुप चुप किच किच लगूगी ना। सो तां करके सानू ध्यान नाल जाना पैंदा। बड़े लोगों ने इत्थे अपनी डॉग्स कैट्स जियां वॉशरूम्स करवाए ने इत्थे। सो वी हैव टू बी केयरफुल। आ देखो वॉशरूम भी पे सुक गए। सो गाइस फ्लो बहुत ज़्यादा तेज़ है इहदा, ते वीडियो तुहानू थोड़ा स्लो दिख रहा है बट बहुत तेज़ स्लो आ। एंड सीन बहुत सोहना यार, बहुत ब्यूटीफुल। ते बंदा इत्थे जावे शामी आराम नाल, ज़बरदस्त मज़ा ही आ जाए इत्थे। सो गाइस बहुत सोहना व्यू है। सो इत्थे बहुत मतलब आराम नाल बंदा रिलैक्स होकर पाठ भी कर सकता यार, मज़ा ही आ जाए इत्थे। सो आप चले पाठ करन। सो चलो चलिए, कितना सोहना व्यू आ।
ਚਲੋ ਜੀ। ਸੋ ਗਾਇਸ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਵਿਊ ਹੈ। ਸੱਚ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਯਾਰ, बहुत ही सोहना। चलो चलिए ऊपर। Spice out. हाँ जी। सो रोटी आ चुकी है, आप इन्हें छकीए ते सोइए। नींद बहुत आ रही है, बहुत ही ज़्यादा नींद आ रही है। तो कल जाना आप बहुत बिजी डे अपना कल। वी हैव लॉट ऑफ मीटिंग्स टुमारो, सो दैट्स वाई। सच अ नाइस व्यू। चलिए घर नूं सोइए, 10 बज गए हैं। लाइट का बहुत दीवाना मैं। कौन आ वाली? हाँ गाइस, गुड नाइट। गुड नाइट। कल मिलते हैं, कल मिलाएंगे। वधिया जे तैयार होके मिलांगे। शेरवानी पा के, शेरवानी पा के। हाँ जी दोस्तों, करिए ब्लॉग नो एंड। सही ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਰੀ ਪਾਉਣਾ। ਹੁਣ ਭਾਜੀ એનર્ਜੀ 'ਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਹੁਣ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਭਾਜੀ ਨਾਲ ਮਿਲਾਈਏ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਈਏ ਜਾਂ ਕੱਲ ਕਰੀਏ? ਕੱਲ ਹੀ ਖਾਵਾਂਗੇ। ਚੰਗਾ, ਫਿਰ ਮਿਲਦੇ ਆ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ 'ਚ। ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਓ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਮੈਂਟ ਤੇ ਚਲੋ ਮਿਲਦੇ ਆ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ 'ਚ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਪਿਆਰ ਦੇਣ ਲਈ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਪਿਆਰ ਰੱਖੋ ਤੇ ਮਿਲਦੇ ਆ। ਬਾਏ ਬਾਏ। ਕੱਲ ਬਹੁਤ ਘੈਂਟ ਵੀਡੀਓ। ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਆ ਬੈਂਫ। ਸੋ ਸਟੇ ਅਪਡੇਟਡ। ਵੀਡੀਓ ਕਦੀ ਵੀ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਚੰਗਾ, ਬਾਏ।